सारस और केकड़ा। एक समय की बात है, एक सारस मछलियों से भरे तालाब के पास रहता था। वो तालाब की मछलियां खाता था और खुश रहता था। समय बीतने के साथ सारस बूढ़ा और दुर्बल होता गया और अपने खाने के लिए मछलियां पकड़ना उसके लिए मुश्किल होने लगा। उसे भय लगा कि भूख के कारण वो जल्दी ही मर जाएगा। तब उसे एक उपाय सूझा। वो उदास होकर तालाब के किनारे खड़ा हो गया और पास में तैरती हुई मछलियों को भी नहीं पकड़ा। मछलियां, मेंढक और केकड़े सभी ने ये महसूस किया कि ये कितना उदास है। आप इतने उदास क्यों हैं चाचा जी? हाँ, हमेशा की तरह मछलियां क्यों नहीं पकड़ते? मेरे पास एक बुरी खबर है। कुछ लोग इस तालाब को मिट्टी से भरकर इसमें पौधे उगाने जा रहे हैं। फिर इस तालाब में एक भी मछली नहीं बचेगी। तुम हमारे दोस्त हो, अब तुम ही हमें बचा सकते हो। हमें दूसरे तालाब में ले चलो। मैं बहुत बूढ़ा हूँ और मुझे कई चक्कर लगाने पड़ सकते हैं। बीच बीच में आराम भी चाहिए होगा। आश्वासन पाकर मछलियाँ राजी हो गईं। सारस ने चक्कर लगाने शुरू किए। उसने पहले थोड़ी मछलियाँ उठाई और उन्हें दूसरे तालाब में ले जाने के बजाय वो उन्हें चट्टान पर ले गया। उसने उन्हें खाया। उनकी हड्डियाँ चट्टान पर ही छोड़कर उसने थोड़ी देर आराम किया। जब उसे फिर भूख लगी तो वो वापस तालाब पर गया और थोड़ी और मछलियाँ लाकर उन्हें खाने लगा। जब भी उसे भूख लगती वो तालाब पर चला जाता। अब तालाब में बची हुई मछलियों के साथ एक बड़ा केकड़ा भी बचा था। उसने भी सारस से मदद मांगी। चाचा जी, मुझे भी मरने से बचा लीजिए। स्वाद बदलने के लिए मुझे केकड़ा खाने को मिलेगा। बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्त, आओ चलो, तुम्हें भी बड़े तालाब पर ले चलता हूँ। जैसे ही सारस ने पंख फैलाए और केकड़े को लेकर उड़ा, केकड़े ने नीचे देखा। उसे कोई बड़ा गहरा तालाब नहीं दिखाई पड़ा। उसे कहीं पानी तक नहीं दिखा। चाचा जी, वो बड़ा तालाब कहाँ है जहाँ आप मुझे ले जा रहे हैं? अब मैं टूवे खाने जा रहा हूँ, जैसे मैंने दूसरी सारी मछलियों को खा लिया है। भयभीत केकड़े ने नीचे देखा और उसे एक चट्टान पर मछलियों की हड्डियों का ढेर दिखाई पड़ा। उसने अपने तीखे पंजे से सारस का गला जकड़ लिया। उसने इतनी जोर से पकड़ा कि सारस का दम निकल गया। केकड़ा वापस अपने तालाब में गया और दूसरी मछलियों को सारा वृत्तांत कह सुनाया। शुक्रिया प्यारे केकड़े, तुमने उस दुष्ट सारस से हमारी रक्षा की। और उस दिन से वो सभी राजी खुशी रहने लगे।